एक गांव के किनारे एक छोटे खेत में एक किसान रहता था। वह गेहूं की फसल उगाता था और एक चिड़िया ने वहीं घोंसला बना लिया। चिड़िया के 2 नन्हे बच्चे हो गए। कुछ महीने बाद गेहूं पक गए, कटाई का समय आ गया। एक दिन किसान आया और बुदबुदाया, कल पड़ोसी को कटाई के लिए बुलाऊंगा। बच्चे घबराए। चिड़िया ने कहा, चिंता नहीं, कल कटाई नहीं होगी, पड़ोसी नहीं आएगा। वैसा ही हुआ। अगले दिन किसान ने कहा, कल मैं अपने भाई को बुलाऊंगा। फिर बच्चे घबराए। चिड़िया ने फिर रोका, भाई भी नहीं आया। बच्चे हैरान थे कि माँ की बात कैसे सही हो रही है। तीसरी शाम किसान आया और गुस्से में बोला, कल मैं खुद सुबह कटाई करूंगा। ये सुनकर बच्चे फिर दौड़े आए। चिड़िया ने कहा, अब समय आ गया है, आज रात ही निकल जाएंगे। बच्चों ने पूछा, पहले बार क्यों रुके थे? चिड़िया बोली, जो काम दूसरों पर छोड़ता है वह कभी नहीं होता। जब किसान ने खुद जिम्मेदारी ली है तो वह जरूर आएगा। उसी रात चिड़िया अपने बच्चों को लेकर उड़ गई। सीख है, अपना काम खुद करना चाहिए। दूसरे भी उसकी मदद करते हैं जो खुद अपनी मदद करता है।